मुझे पिछले 2-3 सालों से एलर्जी और सांस लेने में दिक्कत हो रही थी। मेरा नाम खुशी है। मैं प्रतापगढ़ की रहने वाली हूँ। मैंने उदयपुर और प्रतापगढ़ अपना इलाज करवाया था, लेकिन दवाई के साथ में रिलीफ था, लेकिन दवाई बंद करते ही वापस से प्रॉब्लम शुरू हो जाती थी। फिर मैंने आँच हॉस्पिटल में अपना ट्रीटमेंट शुरू करा। मुझे डॉक्टर ने वैक्सीन प्रिस्क्राइब करी। उन्होंने मुझे एक ड्रॉप के फॉर्म में वैक्सीन दी थी, जिसे सुबह-सुबह लिया जाता है। वैक्सीन के वजह से मेरे को आज 1.5 साल हो गया ट्रीटमेंट लेते हुए, और अब काफ़ी रिलीफ है। अब विदाउट दवाई भी मेरे को सांस लेने में दिक्कत नहीं होती है। यहाँ का मैनेजमेंट और स्टाफ वेल बिहेव्ड है और अपने ट्रीटमेंट के प्रोसेस को काफ़ी ईजी कर देते हैं।